हेलो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि पल्सर का एग्जॉस्ट साउंड कैसा आवाज़ कर रहा है। पल्सर जो 150 जो नया लुक आया है, यहाँ पे आप देख सकते हो। पल्सर का जो 150 जो आया है नया लुक में, मैट फेस, उसको आपको एग्जॉस्ट साउंड सुनाता हूँ। इस तरह से यहाँ पे गाड़ी ऑन होता है। उसके बाद यहाँ पे पहले न्यूट्रल कर लेता हूँ। यहाँ पे न्यूट्रल हो चुका है। अब मैं इसे ऑन करने वाला हूँ।